तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? देख सकते हैं हम लोग अभी जो है सिमराही बाजार में रुको जरा, और सबर करो। फैमिली को बैठ के देखने वाला वीडियो शूट कर रहे हैं, कॉमेडी कंटेंट। आशा करते हैं आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। उधर है प्रदीप जी, इधर है सुशीला देवी जी, इधर है मूर्ति कुमारी, इधर है संजय कुमार दास। तो आप लोग जो है ना वीडियो को ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद दीजिएगा। सुशीला देवी जी कुछ कहिएगा। हंसिया लाई दे। प्रदीप जी कुछ कहिएगा। हम क्या बोलेंगे, आप लोग सपोर्ट कीजिए। हाँ। ऐसे ही मजेदार कॉमेडी करेंगे। हाँ, देखते रहिए चैनल संजय कुमार दास को। देखते रहिए। धन्यवाद दोस्तों।